एक दिन गांव में एक बहुत ही बड़ी मुर्गी घुस आई। सब गांव वाले हैरान होकर देखने लगे। तभी एक बहादुर किसान ने हिम्मत दिखाई और रस्सी से मुर्गी को पकड़कर उसके ऊपर बैठ गया। किसान मुर्गी को बहुत सारे फल खिलाता और दोनों सारा दिन खेलते खेलते अच्छे दोस्त बन गए। मुर्गी किसान को अपनी पीठ पर बैठाकर खेत तक ले जाती और दोनों बहुत खुश होते। फिर किसान ने मुर्गी को जिम भी करवाया। मुर्गी दौड़ लगाती और मजेदार एक्सरसाइज करती। लेकिन एक दिन अचानक मुर्गी का पेट दर्द करने लगा। किसान बहुत उदास हो गया। तभी मुर्गी ने जोर लगाया और एक बहुत बड़ा सोने का अंडा दे दिया।